दोस्तों, मैं आज आपको एक घरेलू नुस्खा बताने जा रही हूँ जिससे आप घर पर ही अपना कफ, सर्दी, जुकाम, खांसी 2 से 3 दिनों में आसानी से ठीक कर पाओगे। इसके लिए सभी सामग्री हमारे घर पर आसानी से ही उपलब्ध रहती है। इसके लिए हम सबसे पहले लेंगे 1 चम्मच अजवाइन, 8 से 10 तुलसी के पत्ते, आधी चम्मच हल्दी, इसमें लौंग लेंगे, 2 से 3 लौंग लेंगे, काली मिर्च 2-3, 1 इलायची और थोड़ा सा गुड़। इसको बनाने के लिए हम इन सभी सामग्रियों को इसमें क्रश कर लेंगे। ये अच्छी तरह से क्रश हो गया है। अब हम गैस ऑन करेंगे। इस पैन में 1 गिलास पानी डालेंगे। क्रश किया हुआ क्रश की सामग्री डालेंगे। ये जो हमारी हल्दी पाउडर था इसको डालेंगे। ये गुड़, इसको हम जब तक 5 मिनट तक इसे बॉईल करेंगे तब तक पानी आधा ना हो जाए। देखिए, अब हमारा काढ़ा अच्छे से बॉईल हो गया है और ये बनकर तैयार हो गया है। इसको बनाने में 5 से 6 मिनट लगे हैं। अब हम इसे छान लेते हैं। अब हमारा काढ़ा बनकर तैयार हो गया है। इसको हम दिन में 1 या 2 बार ले सकते हैं। इससे हमारा 2 या 3 दिन में सर्दी, खांसी, जुकाम आसानी से ठीक हो जाएगा।